तो इस वीडियो में आ गया था मुझे लाफ्टर अटैक, क्योंकि बीच में आ गया था मेरा भाई परेशान करने, बिना हेल्प मांगे ही मेरी हेल्प कर रहा था। तो ये है कस्टमर की भेजी हुई फोटो। उन्हें ऐसा ही मिलता जुलता सा केक चाहिए है और इन्होंने 2 केक बनवाए थे। तो एक केक मैंने रेड कलर पर बनाया था और ये जो सेकंड छोटू सा केक है इसे मैंने पिंक कलर पर बनाया था। और जैसा कस्टमर को चाहिए मैंने वैसा ही बनाया। और मैं कस्टमर को कह देती हूँ कि मैं एज इट इज कॉपी नहीं कर पाऊंगी, क्योंकि सेम चीजें हमारे पास नहीं होती और मैं बनाती हूँ जब भी तो मुझसे कुछ ना कुछ चेंज हो जाता है। तो उन्होंने कहा हाँ चलेगा, आप